यह एक ओरियो मिल्क शेक की रेसिपी है जिसे आप सिर्फ 2 मिनट में बना सकते हैं। पहले एक ब्लेंडर में 4 ओरियो कुकीज डालें, फिर उसमें 1 कप ठंडा दूध डालें। अब इसमें 1 स्कूप वनीला आइसक्रीम डालें और ब्लेंडर को चलाएं जब तक कि सब कुछ अच्छी तरह मिल न जाए। जब आपकी ओरियो मिल्क शेक तैयार हो जाए तो इसे एक लंबे गिलास में डालें और ऊपर से व्हिप्ड क्रीम और कुचले हुए ओरियो से सजाएं। अब आपका ओरियो मिल्क शेक तैयार है। इसे अपने दोस्तों के साथ साझा करें और इसका आनंद लें।